हेलो गाइस एंड वेलकम टू लेट्स क्रैक JKSSB। तो आज मैं आपके साथ टाइप टेस्ट का प्रिंट आउट शेयर करूंगा जो मैंने 2022 में क्वालिफाई किया था। इस वीडियो का मोटिव सिर्फ यही है कि 2026 में जो स्टूडेंट्स अपीयर होने जा रहे हैं उनको एक आइडिया मिल जाए कि टाइपिंग टेस्ट का पैराग्राफ कैसा होता है। बहुत सारे स्टूडेंट्स कमेंट कर रहे थे कि पैराग्राफ का लेवल कैसा रहता है, वर्ड लेंथ क्या रहती है, पंचुएशन और नंबर्स यूज़ होते हैं। तो इसलिए मैं ये प्रिंट आउट आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। ये मेरा 2022 का टाइपिंग रिज़ल्ट है जो मेरा सेकंड टाइम था। और लास्ट वीडियो में मैंने बोला था कि मैंने अभी तक 3 बार टाइपिंग टेस्ट क्वालिफाई किया है और 2021 में पहली बार में फ़ेल हुआ था बिकॉज़ हॉल का एक्सपीरियंस नहीं था। इसलिए ये वीडियो मैं उन स्टूडेंट्स के लिए मोस्टली बना रहा हूँ जो फर्स्ट टाइम जा रहे हैं, जिनको एक्सपीरियंस अभी फर्स्ट टाइम है। उनके लिए ये वीडियो बहुत बेनिफिशियल होगी क्योंकि उनको एक रफ़ आइडिया मिल जाएगा कि पैराग्राफ का लेवल कैसा रहता है। उसमें मेरी एक्यूरेसी 89% आई थी और वो मैं क्वालिफाई नहीं कर पाया था एग्ज़ाम को। और लास्ट टाइम मैंने 2024 में टाइपिंग टेस्ट दिया था जिसमें मैंने 55 वर्ड्स पर मिनट विद 97% एक्यूरेसी से क्वालिफाई किया था। सो गाइज़, आपने इस प्रिंट आउट को वर्ड बाय वर्ड रीड करना है और इससे आपको एक आइडिया मिल जाएगा कि पैराग्राफ का लेवल कैसा रहता है। सो गाइज़, चलिए पैराग्राफ रीड करते हैं। सो पहले ही तो यूज़र आइडेंटिटी, ये उसके बाद टेस्ट नेम, डेट 17 फरवरी 2022, 10:30 का स्लॉट था। टेस्ट रिज़ल्ट, ड्यूरेशन कितनी थी 10 मिनट्स की। ग्रॉस स्पीड मेरी 45 वर्ड्स पर मिनट आई थी। एक्यूरेसी 97% आई थी और नेट स्पीड मेरी 44 वर्ड्स पर मिनट आई थी। ग्रॉस स्ट्रोक्स 2290 थे, एरर हिट 55 थे और नेट स्ट्रोक 2235 थे। सो गाइस, चेक कीजिए ये पैराग्राफ। Childhood is the most innocent phase in human life. It is that stage of life when the human foundations are laid for a successful adult life. Many children, instead of spending it in a carefree and fun manner while learning and playing, are scared and tormented. They hate their childhood. They hate they hate their childhood and would do anything to get out of the dangers of being children and controlled and tortured by others. देखिए, जो लेंदी वर्ड्स हैं उन पर आपने फोकस करना है। ब्रेक फ्री, उसके बाद आता है कंटिन्यू, उसके बाद जो वर्ड आता है उसके बाद आता है हमारे पास चाइल्ड लेबर, इनोसेंट, चिल्ड्रन, एम्प्लॉयड, इंडस्ट्रीज, इंडिविजुअल, सर्कमस्टांसिस। उसके बाद आता है डेंजरस, हैवियर, चिल्ड्रन, डोमेस्टिक, फिजिकली, टॉर्चर, चिल्ड्रन, पेनफुल, प्राइमरी। उसके बाद एवर ग्रोइंग, पेरेंट्स, थिंकिंग। ये बड़े बड़े वर्ड्स जो हैं इन पर आपने फोकस करना है, किस टाइप्स के आते हैं। अकॉर्डिंग टू, देखिए अगर देखा जाएगा तो यहाँ पर कन्वेंशनल, ऑर्गेनाइजेशन, ऐसे ऐसे वर्ड्स आते हैं। इट मीन्स वर्ड्स का लेवल जो यहाँ पर दिया है ऐसा ही आपको भी देखने को मिलेगा। सो गाइस, इसको अच्छे से रीड कीजिए और थोड़ा रफ आइडिया लीजिए कि एग्ज़ाम का लेवल किस पैटर्न पर होता है, लेवल क्या होता है। वैसे तो मॉडरेट ही लेवल होता है, टफ डिफ़िकल्ट लेवल नहीं होता है। इसमें अगर आप देखोगे तो पंचुएशंस का यूज़ बहुत रेयरली यूज़ किया गया है, कहीं फुल स्टॉप, कॉमा, इससे ज़्यादा यूज़ नहीं हुआ है। और इसमें देखिए लेंथ जो मैक्सिमम वर्ड की है, जैसे इंडस्ट्रीज़, सर्कमस्टांसिस, ऐसे ऐसे वर्ड्स पर आपने अच्छे से फोकस करना है और अच्छे से प्रैक्टिस करनी है। सो गाइस, आपको एक आइडिया मिल गया होगा कि हमने जिस टाइपिंग टेस्ट के लिए हम अपीयर हो रहे हैं उसमें किस लेवल का पैराग्राफ आता है। सो गाइस, ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक और शेयर भी करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।